हेलो फ्रेंड्स, हमने हाफ पार्ट कर्ण रोग का लास्ट वीडियो में देखा है। अभी वही कर्ण रोग हम इस वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। अभी हम देखेंगे कर्ण विद्रधि के हेतु। कर्ण विद्रधि एक तो अभिघात से हो सकती है, मतलब ड्यू टू ट्रोमा, और इट कैन ऑल्सो कॉज ड्यू टू विशेषण ऑफ दोष, संप्राप्ति ऑफ कर्ण विद्रधि ड्यू टू ट्रोमा और विशेटेड दोष। देर इज इन्फ्लामेटरी स्वेलिंग on the ear and there is reddish blood stain secretion from the ear and it causes karna vidradi. Roopa of karna vidradi, there is fuming and burning type of sensation and pricking type of pain is observed. There are two types of karna vidradi, shataja karna vidradi and doshaja karna vidradi. If karna vidradi occurs due to any injury, then it is known as shataja karna vidradi. And if it occurs due to vitiated dosha, then it is known as doshaja karna vidradi. Chikitsa for karna vidradi, vamana, samanya vidradi chikitsa, that is vimlapana, raktamokshana, upanaha sveda, in ama avastha, and pachamana stage, irrigation by sarshapatela, ama pachana, shottahagna, in pakva avastha, bhedana, shodhana, ropana. Now we will see Karnapaka. If infected water enters in external artery meatus, that is ear, then there is visheshan of pitta. It causes necrosis and sloughing of tissue due to moistening and Karnapaka takes place. It is Kruchasadhya Vyadhi and Pitta Dosha is involved here, and Chikitsa, Shita Lepana can be done, Sechana and Pittaja विसर्प चिकित्सा कैन बी गिवन. नाउ वी विल सी कर्णस्राव. इफ वी डोंट ट्रीट कर्ण विद्रधि प्रॉपरली और इफ देयर इज एनी इंजुरी टू हेड और इफ हेड इज इमर्स्ड इन वॉटर, देन देयर इज विशेषण ऑफ वात एंड देयर इज डिस्चार्ज फ्रॉम द ईयर. दिस कॉजेस कर्णस्राव. हियर दोष इज वातज प्रीडोमिनेंट एंड इट इज कृचिसाद. कर्णस्राव चिकित्सा, हियर वी कैन डू प्रमार्जन, कर्ण प्रक्षालन विथ अरगवदादि घन क्वाथ एंड ऑल्सो वी कैन डू धूपन विथ गुगुलादि द्रव्य एंड कर्णपूरण विथ मधु. नाव लेट सी पुतिकर्ण. इन पुतिकर्ण देर इज थीक प्रोफ्यूज पर्स लाइक सिक्रेशन फ्रॉम द ईयर. इट इज कंटिन्यूअस एंड दिस ऑकर्स ड्यू टू प्रीडोमिनेंस ऑफ पित्त. देर इज ऑलरेडी एक्युमुलेशन ऑफ कफ इन द ईयर एंड ड्यू टू पित्त it gets melted and there is discharge from the ear. So here pitta and kapha dosha is involved and this is sadhya. So chikitsa for this is we have to do karna purana with saindhava tail nirgundiswaras and grahadhu. Let's see what is krumi karna. Biomystically, if any mosquito, flies, ants enter in our ear, then it may, ear means ear canal, then it may erode the tissues and it causes severe earache. Krumikarna also causes due to unhygienic conditions. There is Vatadi Tridosha Prakopa and there is earache, or it may also cause due to Dhatumala of Rakta, Mounts, Tvaka, and there is destruction of tissue and there is earache, ulceration. Tridosha is involved and it is Sadhya type of disease. Now let's see samanya chikitsa of krimikarna, karna srava and putikarna. Here we have to do pramarjana twice a day. Pramarjana means cleaning. There is discharge from the ear, so stickiness discharge is there, so that we have to clean twice a day with the help of pichu. Vishishta chikitsa in krimikarna is karna purana with shara taila and sharshapa taila. Now let's see karna guthaka or karna varcha. When the kapha present in the ear gets dried up due to potentialities of pitta, then this condition is known as karna guthaka or karna varcha or karna vita. This is sadhya type of disease. Here we can do management, that is dried kapha we can soften it by pouring taila or giving svedana or karna purana with grita. And then we have to remove it by the help of shalaka. Karna arsha.
देर आर फोर टाइप्स ऑफ कर्णार्श, वातज कर्णार्श, पित्तज कर्णार्श, कफज कर्णार्श एंड रक्तज कर्णार्श. इन वातज कर्णार्श देर इज ब्लैकिश रेड सिक्रेशन एंड इट इज ड्राइड रफ एंड विथ पेन. इन पित्तज कर्णार्श देर इज बर्निंग सेंसेशन, येलोइश रेड डिस्चार्ज इज देर. इन कफज कर्णार्श देर इज व्हाइटिश डिस्चार्ज, इट इज विथ इचिंग. एंड इन रक्तज देर इज डार्क कलर डिस्चार्ज, इट देर इज दाह इज प्रेजेंट एंड इफ वी टच इट इट ब्लीड्स. एंड द दोष इन्वॉल्व इज त्रिदोषज एंड साध्या सिद्धता इट इज कुछ साध्य. हियर चिकित्सा इज वी कैन टेक औषध, शस्त्रकर्म, क्षारकर्म एंड अग्निकर्म. कर्णशोफ वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर, सो हियर इट इज देर इज पेन, ओटोरिया और डेफनेस एंड डिस्कम्फर्ट. देर आर फोर टाइप्स ऑफ कर्णशोफ, वात, पित्त, कफ एंड सन्निपातज. सो हियर चिकित्सा वी कैन गिव शोथहर चिकित्सा एंड त्रिदोष आर इन्वॉल्व. कर्णार्बुद, हियर इन कर्णार्बुद देर इज इयर एक, डिस्कम्फर्ट, ओटोरिया, डेफनेस एंड वर्टिगो. सो हियर देर आर सेवन टाइप्स ऑफ कर्णार्बुद, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, रक्तज, मांसज, मेदज एंड सिरज. एंड चिकित्सा वी कैन गिव शस्त्रकर्म, अग्निकर्म, क्षारकर्म एंड औषध. कर्णपालिगत व्याधि, डिसीज ऑफ लोब्यूल और इयर पिन्ना, दे आर 10 टाइप्स. कुचिकर्णक, पिपली, विदारिका, पालीशोष, तंत्रिका, परिपोट, उत्पातो, उन्मंथ, दुःखवर्धन, लिहायक. फर्स्ट कर्णपालिगत व्याधि इज कुचिकर्णक. हियर इन इंट्रायुटराइन लाइफ देर इज वात विशेषण, सो द बेबी डेवलप्स विथ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इयर पिन्ना एंड दैट इज नोन एज, दिस कंडीशन इज नोन एज कुचिकर्णक. दोष इन्वॉल्व इज वात एंड दिस इज असाध्य टाइप ऑफ डिसऑर्डर. कर्ण पिपली इन इंट्रायुटराइन लाइफ, फिटस डेवलप्स विथ वन और मोर पेनलेस इन मोबाइल स्प्राउटी मस्क्युलर आउटग्रोथ, दिस रिसेम्बल्स लाइक पिपली, सो नोन एज कर्ण पिपली. हियर वात इज प्रिडोमिनंट एंड इट इज असाध्य टाइप ऑफ डिसऑर्डर. पालीशोष, हियर देर इज विशेषण ऑफ वात एंड वात ऑक्युपाइज प्लेस ऑफ शीर एंड देर इज इमेंशिएशन और ड्राइनेस ऑफ कर्णपाली दैट इज इयर लोब्यूल एंड दिस लीड्स टू पालीशोष. दोष इज वात प्रिडोमिनंट एंड इट इज साध्य टाइप ऑफ डिसऑर्डर. इन चिकित्सा वी कैन गिव नस्य, स्वेदन, आफ्टर स्वेदन, उद्वर्तन एंड इफ देन टू द लोब्यूल इज इमेसिएटेड देन वी हैव टू वी शुड कट द डिसीज पोर्शन एंड देन वी शुड सूचर इट. तंत्रिका, हियर ड्यू टू वात विशेषण इयर लोब्यूल बिकम्स हार्ड वायर लाइक स्ट्रक्चर एंड दिस कंडीशन इज नोन एज तंत्रिका एंड द चिकित्सा इज सेम लाइक कर्णशोष. विदारिका, इन दिस देयर इज पेनफुल स्वेलिंग और ओडिमा ऑन द इयर पिन्ना एंड इफ वी निग्लेक्ट इट देन इट डेवलप स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी एंड देयर इज पस डिस्चार्ज फ्रॉम इट एंड इट रिसेम्बल्स लाइक सरसपत तैल. हियर त्रिदोष इज इन्वॉल्व एंड इट इज असाध्य डिसऑर्डर. पात, इफ वी वेयर हेवी ऑर्नामेंट्स और इयर रिंग्स देन देयर इज लॉट ऑफ फ्रिक्शन एंड देयर इज ट्रोमेटिक इंजुरी लीड्स टू पित्तरक्त विशेषण एंड देयर वी सी सिम्टम्स लाइक इरप्शन ऑफ वेसाइकल्स, डिस्चार्ज, दाह एंड अल्सरेशन एंड हियर रक्त एंड पित्त दोषाज आर इन्वॉल्व एंड इट इज साध्य टाइप ऑफ डिसऑर्डर. हियर चिकित्सा इज जलोका उच्चरण, अभ्यंग विद जांबवादि तेल, शीत लेप एंड शोथहर चिकित्सा. लेह्य और परिलेहिक, हियर कफ एंड रक्त दोष विशेषण इज देयर एंड कृमि, सो देर इज इन्फ्लामेशन ऑफ लोब्यूल विथ पुस्टुल फॉर्मेशन, देर इज पेन, कंडू एंड डिस्चार्ज. इफ दिस कंडीशन इज नॉट ट्रीटेड देर इज डिस्ट्रक्शन ऑफ लोब्यूल फॉर परमनंट. दोष इन्वॉल्व इज कफ एंड रक्त एंड इट इज साध्य टाइप ऑफ डिसऑर्डर. चिकित्सा, हियर वी कैन गिव अभ्यंग एंड उपनाह स्वेद एंड कृमिहर चिकित्सा. उन्मथ, इफ देर इज फोर्सफुल स्ट्रेचिंग और एलोंगेशन ऑफ इयर लोब्यूल देन इट लीड्स टू वात एंड कफ विशिएशन
and that causes hard, itching, swelling of entire ear pinna. The dosha involved are vata and kapha, and it is sadhya type of disorder. Chikitsa, we can give abhyanga with vata kapha haradravyas, and also can give tikshna shirovirechana. Dukhavardhana, if we are selecting improper site for puncturing ear lobule and then afterwards we are trying to shift it, then it leads to localized painful swelling, and with the kandu, daha, paka, this condition is known as dukhavardhana. Here chikitsa, we can give abhyanga with laksha, vidangadi taila and avachurana and sechana.